अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साबर मोटरसाइकिल सेल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। तो हम रोज़ाना की बुनियाद में बराए फ़रोख्त सस्ते और महयारी सेकंड हैंड मोटरसाइकिलों की रिव्यू करते हैं। अगर आप पाकिस्तान के किसी भी इलाके में हैं तो मोटरसाइकिल ख़रीदना या बेचना चाहते हैं तो हमसे रब्ता करें। हम बिल्कुल मुफ्त में आपकी मोटरसाइकिल की रिव्यू वीडियो बनाएंगे। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर अभी न्यू हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो आप लोग सबसे पहले देख सकें। तो चलते हैं अपने आज के वीडियो की। जी दोस्तों, आज एक और सेकेंड हैंड यूज़ होंडा 125 मोटरसाइकिल के साथ मैं हाज़िर हूँ। दोस्तों, ये मोटरसाइकिल इंतहाई अच्छी कंडीशन में और काफ़ी मुनासिब तरीन रेट में दस्तयाब है। इस मोटरसाइकिल की दोस्तों तमाम तर तफसीलात मालूमात इस वीडियो के अंदर मौजूद है। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें ताकि आपको इस मोटरसाइकिल के बारे में मुकम्मल तफसीलात मिल सके। तो चलते हैं इस मोटरसाइकिल की तफसीलात की जानिब। जी दोस्तों, ये होंडा 125 2018 मॉडल है। कंडीशन आप लोग मुलाहिजा कर सकते हैं, बिल्कुल न्यू जैसा कंडीशन है। पूरे सीलों के साथ ये बराए फ़रोख्त है, बिल्कुल ज़बरदस्त कंडीशन है। एक सील इसका डैमेज नहीं है। इस मोटरसाइकिल की इंजन की बात करें तो इंजन में किसी किस्म की ख़राबी मौजूद नहीं। साउंड सिस्टम काफ़ी बेहतर है। 100% वर्किंग में इंजन मिलने वाला है। इंजन के ऊपर वाला साइड मुलाहिजा कर सकते हैं, किसी किस्म का मेजर टचअप, रंग उखड़ा हुआ या जंग लगा हुआ बिल्कुल भी नहीं है। इस मोटरसाइकिल की दोस्तों टैंकी टाप पे आप लोग मुलाहिजा कर सकते हैं। टैंकी लीकेज वगैरह, स्क्रैच वगैरह या मेजर टचअप वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। इस मोटरसाइकिल की दोस्तों सीट आप लोग चेक कर सकते हैं। सीट के ऊपर सुराख या फटा हुआ बिल्कुल भी नहीं। सीट का भी खर्चा आपको नहीं करना पड़ेगा। इस मोटरसाइकिल के टायर आप लोग मुलाहिजा कर सकते हैं। टायर बिल्कुल अच्छे कंडीशन, जेन्युइन हालत में मौजूद है। टायरों का भी खर्चा आपको नहीं करना पड़ेगा। इस मोटरसाइकिल की डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो डॉक्यूमेंट्स बिल्कुल क्लियर है। डॉक्यूमेंट्स से रिलेटेड कोई इशू इस मोटरसाइकिल में बिल्कुल भी नहीं। डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल और पूरे मिलेंगे। दोस्तों, ये मोटरसाइकिल अगर आप लोगों को पसंद आता है और ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर मौजूद है। आप लोग बआसानी डायल करके मज़ीद तफसीलात डील पक्की करवा कर ये मोटरसाइकिल बआसानी ख़रीद सकते हैं। इसके अलावा इस मोटरसाइकिल की नंबर की बात करें कि नंबर कहाँ का रजिस्टर है तो ये दोस्तों 2018 में लाहौर में रजिस्टर किया गया है। इसका नंबर आपको लाहौर का मिलने वाला है। इसके अलावा इस मोटरसाइकिल की दोस्तों प्राइस की बात करें तो ये 92,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। 92,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं, मगर रब्ता करने से ये मज़ीद इसमें कमी कर सकते हैं। इसके अलावा इस मोटरसाइकिल की दोस्तों लोकेशन की बात करें तो ये लाहौर की लोकेशन है। मोटरसाइकिल लाहौर में खड़ा है।